हेलो गाइस, हम लोग अभी खेल रहे हैं एक्सट्रीम कार ड्राइविंग। तो गाइस ये देखिए, हम लोग एक्सट्रीम कार ड्राइविंग खेल रहे हैं। गाइस अभी हम लोग की कार खुल चुकी है। लास्ट वाली कार खरीदने के लिए हम लोग को चाहिए 1,75,000 रुपये। तो गाइस अभी हम लोग किस मोड पे करें? नो ट्रैकिंग मोड पे कर रहे हैं गाइस अभी हम लोग। तो गाइस अभी हम लोग ले रहे हैं। देखिए गाइस, देखिए आप लोग गाइस गिफ्ट मार रहे हैं। देखिए आप लोग कितनी मस्त गिफ्ट मार रही है ना। वैसे हैं तो ये देखिए, अभी हम लोग आ चुके हैं एयरपोर्ट पे। एयरपोर्ट पे बहुत तगड़ी ड्रिफ्ट मारती है। देखिएगा अभी, ये देखिए बहुत बढ़िया ड्रिफ्ट मार रही है ना। देखिए यार कितनी मस्त ड्रिफ्ट मार रही है। अब मैं इस मोड पे करूँगी। देखिएगा कैसे ड्रिफ्ट मारेगी। देखिएगा अभी मैं भी कर रहा हूँ। अब इस मोड पे है, देखिएगा भाई, देखिएगा भाई यार, देख रहे हो तो गाइस, देख रहे हो भाई आप लोग कितनी तगड़ी मार रही है ना। तो गाइस देख रहे हैं। गाइस मैं अपनी दूसरी कार लूँ। यस दूसरी कार लेने जा रहा हूँ। तो गैरेज पे हम लोग को जाना पड़ेगा। मैं तो भाई ऐसी कार ये बुगाटी ले रहा हूँ। तो गाइस देखिए अभी मैं बुगाटी का ले चुका हूँ। देखिए भाई इसकी स्पीड। तो गाइस देखिए,
बहुत वीडियो हो गई है, दूसरी वीडियो में मिलते हैं। बहुत बड़ी वीडियो है, दूसरी वीडियो में मिलते हैं। तो गाइस अब हम लोग वीडियो बहुत बड़ी हो चुकी है, तो गाइस अब हम वीडियो ख़त्म कर देते हैं। तो बाय गाइस, जय हिंद, जय भारत।